गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू ई लर्निंग क्लासेस विद डी के संधावालिया. स्टूडेंट्स, इन टूडेज लेक्चर वी आर गोइंग टू डू सेकेंड पार्ट ऑफ चैप्टर नंबर 8, टाइनी येट पावरफुल फॉर क्लास 3, सब्जेक्ट ईवीएस. इन फर्स्ट पार्ट ऑफ दिस चैप्टर वी लर्न अबाउट द वर्ल्ड ऑफ इंसेक्ट्स एंड देयर बॉडी इज डिवाइडेड इंटू 3 पार्ट्स, दैट आर हेड, थॉरेक्स एंड एबडोमेन. So in today's video, we are going to learn about the wings of insects, their feeding habits, and how they lay eggs. Students, if you want to see the first part of this chapter, you can see the link in description box. So let us start the text. Butterflies, dragonflies, bees, and beetles have 4 wings. Flies have 2 wings. Beta, butterfly, dragonfly, bees and beetles have 4 wings. How many wings have butterflies and dragonflies? 4 wings. And flies have 2 wings only. Jo flies hoti hain, unke 2 wings hoti hain. Let me show you the 4 wings of butterfly. Students, here you can see a picture of butterfly. And a butterfly have 4 wings, 1, 2, 3, and 4. Butterfly have 4 wings. So like the butterfly, dragonfly, beetles and bees also have 4 wings. Now let me show you 2 wings of flies. Here is a picture of fly, and you can see flies have only 2 wings, 1 and 2. So in this way you can understand the butterflies, dragonflies and beetles have 4 wings and bees have only 2 wings. Now next is the cockroach, houseflies, beetles and wasp can travel and fly too. Beta, jo cockroach hote hain, housefly, beetles and wasp, they can do 2 type of activities. They move, they can travel, they travel to move, and they can also fly. ये cockroach, housefly, beetle and wasp ये travel भी करते हैं और fly भी करते हैं. So they can do 2 type of activities. Insects such as grasshopper and cricket hop around. और जो grasshoppers होते हैं या crickets होते हैं, ये होप करते हैं. होप मीन्स जंप करते हैं फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. सो नाउ लेट मी शो यू द मूवमेंट्स ऑफ कॉकरोच, हाउ इट मूव्स एंड हाउ इट फ्लाई. सो नाउ वी आर गोइंग टू सी हाउ द कॉकरोच मूव. हियर यू कैन सी अ कॉकरोच एंड ही इट हैज 2 or 3 पेयर्स ऑफ लेग्स एंड इट ऑल्सो हैव 4 विंग्स. विद दीज विंग्स it can fly, and with 3 pairs of legs it can also walk. So these are the movements of cockroach. You can see how it walk, how it travel, and you can also see with 4 wings of cockroach it can fly also. So this is all about movements of cockroach. And in a similar manner, the grasshopper can only hop. Hop means it jump from one place to another. So now come to the next paragraph. If you look closely, you will see that butterflies have bright colored wings with pattern on them. Here is a butterfly. And students, you can see here, the butterfly's wings are very beautiful. These are colorful wings, and at the edge of their its wings you can see the pattern. Beautiful pattern is at the edge of wings of butterflies. Their antennas are shaped like a club. They fly during the day. It has 2 antennas from where it can sense, it can smell, it can feel and hear the noise, and it can also taste from there. And the shape of butterfly's antennas like a club.
Now here is another insect. We are going to compare this insect with butterfly. The next insect is moth. Moths have a dull color. Their antennas are feathery and they fly only at night. Students, moths, you can see here the color of moth. It is dull color. And the color of butterfly is bright. And you can also see the antenna of moth is like a feathery. Feathery antenna hai moth ka. Aur butterfly ka jo antenna hai, that is like a club. And butterfly fly during a day and moth fly at night. So this is difference between butterfly and moth. Here we did three comparisons of butterfly and moth. Firstly, the butterfly have beautiful colored feathers, wings, and moth have dull color. The antenna of butterfly is like a club and antenna of moth is like feathers. And butterfly fly during the day and moth fly at night. What's new? Male ants and queen ants have wings, but they use it only once. बेटा जो यहाँ पे है एक interesting चीज है जो you have to know, that is here is a picture of ant, and ants are categorized into different types. अलग अलग टाइप की जो आंट्स होती हैं उनमें मेल आंट्स भी होती हैं, क्वीन आंट्स भी होती हैं. यू ऑफन सी द फैदरी आंट्स. फैदरी आंट्स आपने देखी होगी जिसके विंग्स होते हैं, और जो विंग्स होते हैं जिन आंट्स के, वो मेल आंट्स होती हैं या क्वीन आंट्स होती हैं. जो नॉर्मल हेल्पर आंट्स होती हैं, जो वर्किंग आंट्स होती हैं, दे हैव नॉट विंग्स. उनके विंग्स नहीं होते. ओनली विंग्स किन के होते हैं? मेल आंट्स की और क्वीन आंट्स की. और दे कैन यूज दीज विंग्स वंस ओनली. एक बार ही वो यूज कर सकती हैं. नाउ हाउ इंसेक्ट फीड. हम पढ़ेंगे कि जो इंसेक्ट्स हैं वो कैसे फीड करते हैं. हाउ दे ईट, कैसे उनकी ईटिंग हैबिट्स क्या हैं. बटरफ्लाइज एंड बीज सक द नेक्टर फ्रॉम फाउंड इन फ्लावर्स. जो बटरफ्लाइज एंड बीज होती हैं लाइक मधुमक्खियाँ, वो नेक्टर सक करती हैं. कहाँ से सक करती हैं? फ्रॉम फ्लावर्स. जो फ्लावर्स में नेक्टर होता है, जूस होता है फ्लावर में, उसको सक करती हैं, उसको पीती हैं, ड्रिंक करती हैं. बटरफ्लाइज हैव अ ट्यूब शेप्ड माउथ टू सक. जो बटरफ्लाई का माउथ होता है, दैट इज लाइक ट्यूब शेप. ट्यूब शेप का माउथ होता है बटरफ्लाइज का, और उससे वो नेक्टर सक करती हैं. दे सक नेक्टर फ्रॉम द फ्लावर्स. नेक्स्ट इज मॉस्किटो. यू हैव सीन हेयर मॉस्किटो, एंड मॉस्किटो इज अ वेरी डेंजरस इंसेक्ट. वेन एवर इट स्टक ओवर आर बॉडी, इट कैन सक आर ब्लड, एंड इट्स एंटीना इज लाइक अ नीडल शेप. सो दैट्स वाई वी फील पेन वेन एवर द मॉस्किटो सक आर ब्लड. मॉस्किटो सक ब्लड विद देयर नीडल शेप्ड माउथ. बेटा जो मॉस्किटो होता है, मच्छर होता है, उसका जो एंटीना होता है, वो जो माउथ होता है, वो नीडल शेप का होता है. जैसे सुई होती है तीखी, वैसा होता है, और वो ब्लड सक करता है. इट सक ब्लड फ्रॉम एनिमल्स एज वेल एज फ्रॉम ह्यूमन्स बॉडी. ह्यूमन की बॉडी से भी ये ब्लड सक करता है, और एनिमल्स की बॉडी से भी ये ब्लड सक करता है. एंड इट इज़ वेरी डेंजरस इंसेक्ट. इट कॉज मलेरिया. ये इसके साथ अगर ये ब्लड सक करता है तो इससे हमें इन्फेक्शन हो जाती है, मलेरिया हो जाता है. नाउ हाउ इंसेक्ट्स आर बॉर्न. इंसेक्ट्स जो हैं वो बॉर्न कैसे होते हैं. जैसे बेटा हमने अभी पढ़ा है कि बटरफ्लाइज जो हैं उनका वो नेक्टर सक करती हैं, बीज भी नेक्टर सक करती हैं, मॉस्किटो ब्लड सक करते हैं. तो इन द सिमिलर मैनर द अदर इंसेक्ट्स ऑल्सो फेड themselves फ्रॉम देयर टाइनी माउथ्स. एंड नाउ वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट हाउ इंसेक्ट्स आर बॉर्न. इंसेक्ट्स जो हैं वो बॉर्न कैसे होते हैं, कैसे पैदा होते हैं. यूजली इंसेक्ट्स ले एग्स
यंग वंस हैच फ्रॉम द एग्स। नॉर्मली क्या होता है कि जो इंसेक्ट्स हैं वो एग्स देते हैं, एग्स ले करते हैं, एंड जो चंगवन इंसेक्ट्स होते हैं, स्मॉल बेबी एग्स, इन्फेंट एग्स होते हैं, इंसेक्ट्स होते हैं, वो उन्हीं एग्स से निकलते हैं। इंसेक्ट्स गो थ्रू वेरियस स्टेजेस बिफोर दे बिकम एडल्ट्स। जैसे बेटा लाइक अ ह्यूमन बींग वी गो थ्रू डिफरेंट स्टेजेस, लाइक वेन एवर द बेबी इज बॉर्न इट इज इन्फेंट, देन टॉडलर, चाइल्ड, टीनेजर, एडल्ट एंड ओल्ड पर्सन। सो देयर आर डिफरेंट स्टेजेस ऑफ ह्यूमन बींग। इन अ सिमिलर मैनर इंसेक्ट ऑल्सो गो थ्रू वेरियस स्टेजेस बिफोर दे बिकम एडल्ट्स। जो इंसेक्ट्स हैं एडल्ट होने तक ये अलग अलग स्टेजेस से गुजरते हुए आगे बड़े होते हैं, इनकी ग्रोथ होती है। ऑल इंसेक्ट्स गो थ्रू द सेम लाइफ साइकिल। और जितने भी इंसेक्ट होते हैं ये सभी सेम ही उनका लाइफ साइकिल होता है, सभी सेम ही लाइफ स्पैन से होके गुजरते हैं, अलग अलग स्टेजेस से गुजरते हैं, और उनका लाइफ साइकिल जो है दैट इज सिमिलर। सो दिस इज ऑल अबाउट डिफरेंट टाइप्स ऑफ विंग्स ऑफ इंसेक्ट्स, देयर फीडिंग हैबिट्स एंड हाउ इंसेक्ट्स आर बॉर्न। So now at the last of this video, you will be text in that comment box what you learn in today's lecture, and your answers should be in a concise. So thank you and have a nice day.